हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक नए वीडियो पे। मैं हूं ओम गोस्वामी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ओम गोस्वामी टेक। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ज्यादा यूजफुल है, इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक देख लेना, तभी आपको सारा प्रोसेस समझ में आने वाला। तो गाइस अभी के टाइम पे सभी के पास स्मार्टफोन है, बट गाइस अभी के टाइम पे ये दिक्कत आ रहा है, जो स्पीकर की आवाज है बहुत स्लो हो गई है। तो गाइस आज की वीडियो में यही बताऊंगा किस तरह से आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज को बढ़ाएंगे। बहुत ही यूजफुल ट्रिक है गाइस, इसमें एक नहीं दो तरीके ऐसे लेके आया हूं जिससे गाइस आप अपने मोबाइल की आवाज को यहाँ पे तेज कर सकते हो। तो गाइस कौन सा ट्रिक है, कौन सा वो मेथड है और कौन सा वो एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूं। बस वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक देख लेना। तो गाइस चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, आपको यही बताने वाला हूं कि किस तरह से आपने अपने मोबाइल के स्पीकर के जो वॉल्यूम है उसको बढ़ाना है। तो आ जाता है मोबाइल के स्क्रीन पे। तो गाइस फिलहाल आ चुका हूं मोबाइल के स्क्रीन पर और आपको यहीं पे बताने वाला हूं कि किस तरह से आपने अपने मोबाइल साउंड प्रॉब्लम को ठीक करना है। यानी गाइस अगर आपका जो मोबाइल का स्पीकर है उसमें से आवाज बिल्कुल स्लो हो गया तो किस तरह से आप इसको इंक्रीज करोगे, आज की वीडियो में यही जानने वाले हो। तो गाइस हम चलते हैं पहले मेथड की तरफ। यानी गाइस इस वीडियो में दो तरीके ऐसे बताने वाला हूं जिससे कि आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज बढ़ा सकते हो। तो गाइस चलते हैं पहले तरीके की तरफ। आपने अपने फोन का कोई सा भी ब्राउजर खोल लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे गूगल ब्राउजर खोल लेता हूं। जैसे ही गूगल खोलता हूं गाइस आपने यहाँ पे लिखना है फिक्स माई स्पीकर। जैसे ही आप लिखेंगे फिक्स माई स्पीकर तो पहले नंबर पे एक आपको वेबसाइट दिखेगी, इसी वेबसाइट पे आपने विजिट करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो जो भी आपके फोन में कोई कचरा गया होगा, कोई पानी गया होगा, सब कुछ यहाँ से बाहर आ जाएगा। यानी गाइस जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हो, यहाँ पे जो बना हुआ है आप यहाँ पे क्लिक करते हो, जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे आपके फोन से एक आवाज आने लग जाएगी। यानी गाइस आपका जो फोन का स्पीकर है वो साफ हो जाएगा। मैं आपको यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ किस तरह की आवाज आ रही है, आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, तो गाइस इस तरह से आपने इस पे क्लिक करना है और आपके मोबाइल से बीप की आवाज आने लग जाएगी गाइस। यानी गाइस जो आपके मोबाइल में पानी वगैरह गया होगा यहाँ से साफ हो जाएगा। तो गाइस ये पहला तरीका है। तो गाइस चलते हैं दूसरे तरीके की तरफ। और दूसरे तरीके में क्या करना है, आपने अपने फोन का प्ले स्टोर खोल लेना है। मैं अपना प्ले स्टोर यहाँ से खोल लेता हूँ गाइस। ये देखिए जैसे प्ले स्टोर खोलेंगे गाइस आपने यहाँ पे सर्च करना है एक एप्लीकेशन का नाम। जो एप्लीकेशन का नाम है ये देखिए आप लिखेंगे वॉल्यूम बूस्टर। जैसे वॉल्यूम बूस्टर लिखेंगे आपके सामने सारे यहाँ पे एप्लीकेशन खुल के आ जाएंगे। तो गाइस आपने ये वाला एप्लीकेशन यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। आप देख सकते हो जो इसकी रेटिंग है 4.3 की है और यहाँ पे देखिए 50 मिलियन प्लस लोगों ने इसको डाउनलोड किया हुआ है। तो गाइस यहाँ पे देखिए बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन होने वाला है, बस इस एप्लीकेशन को आपने डाउनलोड कर लेना है। तो गाइस मैंने अपने फोन में इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो गाइस क्या करना है, सिंपल सा इसको मिनिमाइज करता हूँ और यहाँ पे देख लेते हैं वो एप्लीकेशन कहाँ पे है। ये देखिए ये एप्लीकेशन है, इसको यहाँ पे खोल लेते हैं। जैसे खोलेंगे गाइस यहाँ पे देखिए अलो करने का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे सिंपली अलो कर दीजिए। इसके बाद गाइस ये पूरा नहीं खुलता, देखिए ये हाफ खुलेगा, हाफ स्क्रीन पे ही रहेगा। सिंपल सा देखिए यहाँ पे सेटिंग का आइकन बना हुआ, हम सेटिंग पर क्लिक करेंगे। जैसे सेटिंग पर क्लिक करते हैं गाइस यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिल रहा है दोबारा सेटिंग का, हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद गाइस यहाँ पे देखिए एक मैक्सिमम अलाउ बूस्ट लिखा हुआ है, हमने यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ क्लिक करते तो गाइस यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा और यहाँ पे देखिए 60% पे रखना है आपने। अगर आप गलती से 100% पे रख देते हो तो जो आपका स्पीकर है वो फट भी सकता है, यानी कि डैमेज भी हो सकता है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसको 60% पे ही रखना। इसको 60% रखने के बाद गाइस यहाँ से कैंसिल कर दो और यहाँ से बैक आ जाओ। बैक आने के बाद गाइस आपने क्या करना है, जो मोबाइल की वॉल्यूम है वो तो गाइस यहाँ पे देखिए 100% है, बट गाइस यहाँ पे देखिए जो बूस्ट वॉल्यूम है इसको हमने बढ़ाना है। तो गाइस आपने क्या करना है, सिंपल सा इसको यहाँ पे 30% कर देना। इसके बाद गाइस आप अपने फोन में एक सॉन्ग प्ले करके देख लेना, अगर आवाज बढ़िया आ रही होगी तो गाइस बस इस आपको ऐसे ही रहने देना। इसके बाद गाइस आपने क्या करना है, अगर स्लो आ रही होगी फिर इसको आप यहाँ पे 40% तक कर सकते हो गाइस, इससे ज्यादा मत करना। मैं आपको यही रिक्वेस्ट करता हूँ, इसको ज्यादा मत करना, बस यहाँ तक रखना। ऐसा करने पर गाइस जो आपको साउंड प्रॉब्लम आ रही थी वो यहाँ से सोल्व हो जाएगी। तो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। इस वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक कर दो, एक प्यारा सा कमेंट कर दो। आज की वीडियो में इतना ही।
तो गाइस उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये पता लग गया होगा कि किस तरह से आपने अपने मोबाइल का स्पीकर का जो आवाज है उसको बढ़ाना है। तो गाइस इस वीडियो को उन सभी दोस्तों को भेज दो जिनके के मोबाइल की जो वॉल्यूम है वो कम हो गई है, यानी गाइस उसके मोबाइल का जो आवाज है वो कम आने लग गई है। तो गाइस इस वीडियो को देखने के बाद उनकी भी हेल्प हो जाएगी और इस तरह की इंपॉर्टेंट और ट्रिकी वीडियो लेके आता रहता हूँ, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।